इस देश में पुल सीमेंट से नहीं, जिंदा पेड़ों से बनते हैं। हाँ, ये कोई फैंटेसी मूवी का सीन नहीं, बल्कि सच है। ये जगह है मेघालय में, जहाँ मिलते हैं लिविंग रूट ब्रिजेस। यहाँ खासी ट्राइब के लोग रबर ट्री की जड़ों को धीरे धीरे मोड़कर पुल बनाते हैं। कुछ लिविंग ब्रिजेस 100 साल से भी ज्यादा पुराने हैं, जहाँ नेचर ही इंजीनियर है और इंसान सिर्फ गाइड। मेघालय के लिविंग रूट ब्रिजेस सच में अनोखे और वर्ल्ड क्लास हैं, सिर्फ इंडिया में।